Assalamualaikum students, कैसे हैं आप सब? Students, today we are going to learn about practical implementation in form of worksheet and critical thinking. But before that, if you are new to my channel, please do subscribe and don't forget to press the bell icon to get more relevant and informative videos. So students, our first question is label the cardinal and intermediate directions. Students, in our previous lectures we learned about 4 basic cardinal directions which are north, south, east and west. Students, we also learned about 4 intermediate directions. और intermediate directions बनाने के लिए हमारा focus north और south रहेगा. And these directions are northeast, northwest, southeast and southwest. Students, our second question is label the important lines of latitude. Students, हम अपने previous lecture में पढ़ चुके हैं कि lines of latitude 5 हैं. The middle line which divides the earth into 2 equal parts from east to west is equator. The line above equator is Tropic of Cancer and the line below equator is Tropic of Capricorn. The line above Tropic of Cancer is Arctic Circle and the line below Tropic of Capricorn is Antarctic Circle. Now students, here are some questions related to critical thinking. इस तरह के questions में definitions या important points दिए जाते हैं और आपको उन definitions या important hints का title guess करना होता है. Let's discuss. The first one is I represent the distance of ground on map in terms of line which is equally divided in parts. स्टूडेंट्स, हम अपने पिछले लेक्चर्स में बोल्स के बारे में पढ़ चुके हैं और उनकी रिप्रेजेंटेशन के बारे में भी, और हम ये भी पढ़ चुके हैं कि वो एलिमेंट ऑफ मैप जिसमें ज़मीन का दिया गया फासला नक्शे के ऊपर दिखाया जाता है एक लाइन की फॉर्म में, इनको हम स्केल्स के ज़रिए ज़ाहिर करते हैं और इन्हीं में एक टाइप है लीनियर स्केल की. एंड दिस टाइप ऑफ स्केल इज़ रिप्रेजेंटेड बाय लीनियर स्केल. Students, next question is I am the greatest line that divides the earth into 2 equal parts from east to west. Students, हम जानते हैं कि वो सबसे बड़ी लाइन जो ज़मीन को 2 हिस्सों में तकसीम करती है ईस्ट से वेस्ट की जानिब, वो इक्वेटर कहलाती है. And students, the third one is I am the greatest line that divides the earth into 2 equal parts from north to south. स्टूडेंट्स, हम जानते हैं कि वो सबसे बड़ी लाइन ऑफ लॉन्जिट्यूड जो ज़मीन को 2 हिस्सों में डिवाइड करती है फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ इज़ कॉल्ड प्राइम मेरिडियन. स्टूडेंट्स, आवर फोर्थ क्वेश्चन इज़ आई रिप्रेजेंट द फीचर्स ऑफ अर्थ ग्राफिकली इन टर्म्स ऑफ कॉन्टोर लाइंस. स्टूडेंट्स, हम 5 टाइप्स ऑफ मैप्स के बारे में पढ़ चुके हैं और उनमें से एक मैप ऐसा है जो ज़मीन को कॉन्टोर लाइंस की मदद से दिखाता है, यानी ज़मीन के उतार और चढ़ाव के बारे में बताता है. उसे हम टोपोग्राफिक मैप कहते हैं. स्टूडेंट्स, अगर आप टाइप्स ऑफ मैप्स के बारे में मज़ीद जानना चाहते हैं तो उससे रेलेवेंट ट्यूटोरियल भी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा. स्टूडेंट्स, आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ आई रिप्रेजेंट द डिस्टेंस ऑफ ग्राउंड ऑन मैप इन टर्म्स ऑफ फ्रैक्शन और रेशो. स्टूडेंट्स, जब ज़मीन के फासले को नक्शे पर फ्रैक्शन या रेशो की मदद से दिखाया जाए तो उसे हम फ्रैक्शनल स्केल कहते हैं. Students, our sixth question is I am the map that guides you through your journey. Students, वो नक्शा जो हमें हमारे सफ़र में मदद करता है और हमें अहम रोड्स और हाईवेज़ के बारे में बताता है, वो रोड मैप कहलाता है. Students, now here comes our next question which is represent the prime meridian and equator on the globe. इस तरह के क्वेश्चंस में हम दिए गए ग्लोब के ऊपर प्राइम मेरिडियन और इक्वेटर की निशानदही करेंगे. उसके लिए आपको स्केल की मदद से 2 लाइंस ड्रॉ करनी है. एक लाइन आप नॉर्थ से साउथ की जानिब ड्रॉ करेंगे जो कि प्राइम मेरिडियन को शो करेगी, और दूसरी लाइन आप ईस्ट से वेस्ट की जानिब ग्लोब के मिडल में ड्रॉ करेंगे जो इक्वेटर कहलाती है. स्टूडेंट्स, आई होप दिस वीडियो विल बी वेरी बेनिफिशियल फॉर यू. इस वीडियो में मेंशन किए गए टॉपिक्स की रेलेवेंट वीडियोस और ट्यूटोरियल्स मेरे यूट्यूब चैनल पर मौजूद हैं. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.